So hello and welcome back to my channel. I hope that everyone is doing fine, and today's video would be a bit different than the usual ones that I do. Today I'll just sit here and have a conversation with you people. There are certain things that I have been willing to share it with you people I don't know since from so long, and now I just thought it's high time that I do that. Otherwise, if I keep it pending, then I have the capability to keep it pending like forever. So today I'll talk about two topics, and before telling you that, I'd like to request my new viewers to please subscribe my channel and help me grow. And so the first topic that I'd cover up is, why was I absent in YouTube for more than a month or so? My subscribers who have been subscribed to me since the beginning of my journey, they would know very well that I took a gap from YouTube for about a month or more than that. So today I'd like to discuss the reason of my absence in YouTube. And the second reason that I'd like to cover up is that the reviewing of the products that I bought from Cuffs and Lashes, which I used in the video Pink Makeup Under Rupees 50. So you may think that these two topics are way far different from each other, and why am I connecting them together? But in my case, these two topics are very closely connected to each other. So first, I'd like to start by reviewing the products that I bought from Cuffs and Lashes. So let's get started. So before starting up reviewing the products, I'd like to clarify that these products did not work out quite well on me. And also, I'd like to clarify that in this video, I'm not trying to insult or put down anyone or anything. I'm just here to share my experience with you people. And the thing I'd like to clear is that my skin is extremely sensitive to anything that I put on my face, and I have to really think twice before I apply something on my face. So let's get started. So first, I'd like to say that I won't review these products in any kind of order or so. I'll just review them the way I find it. So the first thing I bought from Cuffs and Lashes is this lip liner pencil, Mars lip liner pencil. And it is also a lip liner and also an eyeliner, and I used it as my eyeshadow in the video, if I remember correctly. And this is in the shade number 6. I've used it only once, and the pigmentation was quite good. You can see the pigmentation was quite good, but I have only used it once, and I don't think that I'd use it again. And if you want to know that why won't I use it again, then stay tuned till the end of the video. So the next is this ADS lip liner pencil. I have bought this at about 13 rupees or so. The pigmentation is not good of this. You can see how lowly pigmented it is. I don't think you can even see that I have drawn a line on my face, on my hand. So this is very poorly pigmented. As I've done with these products, I've used this pencil just once. And why? To know that, stay tuned till the end of my video. So the next thing is this Itex Dazzler Eyeliner Pencil. I bought this at about 20 something or 30 something. I'm not very sure, and I don't remember it nicely. The pigmentation of it, this is good. You can see how dark it is, but I have used it only once, and I'm not planning to use it further. Next is this Itex Dazzler mascara. I bought this at about 40 something or 50 rupees. This bottle is very cute. I really like this bottle, and I was looking forward to use it further more, but I don't think that I will anymore. And this is not waterproof. When I used the makeup, the moment I was about to wash it, when I poured water on my face, then you know, it just, you know, right, black everywhere. So yeah, not a good experience with that, because it's not waterproof. So this is the silver shimmer dust powder that I used as a highlighter, and it was very, very poorly pigmented. I think you whoever have seen my video, they would know, because it gave out like nothing if I blend it. So yeah, I don't recommend this at all. And next is this Blue Heaven blush. It is in the shade number 4. This is 25 rupees only, and this is a cute package actually. This comes with like this, and I have used it only once. The pigmentation of this is also good. So next up is this Blue Heaven Signature Foundation. The MRP of this is 25 rupees, and this is a cute bottle.
travel friendly. It says it is waterproof. I don't know, I used it only once. The shade is a little bit darker than me. It's obviously my fault that I didn't look up to the shade before. So I have a lot more to talk about this, but I'll do it a little later. So aap logo ko, I take you people as my family because your people are supporting me, your people are being a part of my journey. So to all the close people that I have in my life, I only believe one thing, that I am only capable of giving trust and loyalty to everyone who is in my life. So I'd like to do the same with you people as well. मैं बोलना चाहूँगी, मैं खुद के बारे में ही बोलना चाहूँगी. आई एम अ काइंड ऑफ पर्सन, अगर मैं थोड़ा अफोर्डेबल मेकअप्स देख लूँ ना, लाइक दीज मैंने जो आपको दिखाया है, तो आई गो लाइक क्रेजी. आई वॉन्ट टू ट्राई देम एंड एवरीथिंग, डिस्पाइट ऑफ नोइंग द फैक्ट दैट माई स्किन इज एक्सट्रीमली सेंसिटिव एंड मैं कुछ भी ऐसे नहीं लगा सकती. आई मे हैव, मतलब बहुत स्किन प्रॉब्लम्स हो जाती है मेरी. सो ऑब्वियसली आई डिडंट केयर एंड आई ऑर्डर देम होपिंग दैट कुछ नहीं होगा. एंड आई जस्ट मेड अ एंटरटेनमेंट वीडियो फॉर यू पीपल वेर आई डिड अ मेकअप विच वॉज अंडर 50 रुपीज़, वेर एवरीथिंग आई यूज वॉज अंडर 50 रुपीज़. तो फर्स्ट थिंग आई लाइक टू क्लैरिफाई इज दैट दैट वॉज ओनली फॉर एंटरटेनमेंट पर्पज. इन दैट वीडियो आई डू नॉट प्रेफर और सजेस्ट एनी वन to use such makeups. This was just for entertainment purpose and I just did an experiment on myself. जो मुझ पर थोड़ा सा भारी पड़ गया मैं अभी आपको बताऊँगी. एंड द सेकेंड थिंग आई लाइक टू रिक्वेस्ट एवरी वन इज दैट, कि हम लोग ऐसे अफोर्डेबल मेकअप देख के हम पागल हो जाते हैं, लाइक वी आर लाइक, अगर हमारे पास भी हो एंड वी ट्राई टू बाई देम. सो मैं एक ही एडवाइस देना चाहूँगी कि रैदर देन बाइंग दीज प्रोडक्ट्स, थोड़ा ज़्यादा अगर हम इन्वेस्ट करके अगर हम बाय करें थोड़े ज़्यादा अच्छे प्रोडक्ट्स, लाइक यू नो, इन द एरा ऑफ ऑनलाइन शॉपिंग एंड एवरीथिंग, डिस्काउंट्स एंड सेल्स एवरी डे, इट्स लाइक सम एवरी डे फैक्ट. तो अगर हम थोड़ा ज़्यादा इन्वेस्ट करें तो वी कैन गेट सम बेटर ऑफ मेकअप, बेटर कलेक्शन ऑफ मेकअप एंड स्किन के लिए भी जो फ्रेंडली हो, क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे द स्किन मैटर्स, राइट? क्योंकि हम 24/7 वी डोंट रोम अबाउट इन मेकअप, राइट? मैं कभी कभी तो YouTube वीडियो भी आप देखते ही होगे, बिगिनिंग में आई डोंट पुट एनी मेकअप. एंड कभी कभी ऐसा ही होता है क्योंकि स्किन केयर ऑलवेज कम फर्स्ट मेरे लिए, एंड आई थिंक फॉर एवरी वन स्किन केयर ऑलवेज कम फर्स्ट. तो थोड़ा ज़्यादा इन्वेस्ट करें एंड थोड़ा अच्छा प्रोडक्ट लें. दिस इज जस्ट एन एडवाइस एंड आई लाइक टू क्लैरिफाई वंस अगेन कि इस वीडियो में आई एम नॉट इंसल्टिंग एनीबॉडी और लेटिंग एनीबॉडी डाउन. मैं बस अपना एक्सपीरियंस बता रही हूँ क्योंकि माई स्किन इज एक्सट्रीमली सेंसिटिव टू थिंग्स. सो जो मेरे साथ रिलेट कर पाए तो इसी होप के साथ बता रही हूँ कि इट विल बी ऑफ सम यूज टू द पीपल हु हैव स्किन लाइक आई डू. सो दिस वेयर द रिव्यू ऑफ द प्रोडक्ट्स एंड आई थिंक इतने दाम में इतना ही मिलेगा. वी कैन नॉट इवन एक्सपेक्ट अ लिटल मोर फ्रॉम दीज. एटलीस्ट मैंने, आई एम वेरी शॉक टू नो दैट दैट दीज थिंग्स एग्जिस्ट, मतलब इतने कम दाम में भी थिंग्स लाइक देम कैन एग्जिस्ट. सो एंड सो नाउ आई विल टॉक अबाउट द सेकेंड रीजन, दैट इज द रीजन बिहाइंड माई एब्सेंस इन यूट्यूब फॉर मोर देन अ मंथ. सो दिस इज प्रोबेबली द मेन रीजन दैट आई एम मेकिंग दिस वीडियो टुडे. Many of my friends thought that I have quit from YouTube, but that is not the reason. It was more of a break that I took from YouTube. Because the minor reasons were like my 12th results approaching and entrances as well. But the actual reason behind the absence in my YouTube is that back then when I created the video Pink Makeup Under Rupees 50, so it was fine for the day. I wore the makeup, nothing actually happened, no skin irritation and anything like that. But days passed by and after a week I started having a pimple right over here. Yes, my first pimple was here and in Assamese we call it Zorhung. So I just thought it was that and we took it very lightly, and usually when I have pimples I drink a lot more water than I usually do and it gets fine. So that's what we thought and that's what I did, drank a lot of water. But then what happened is that instead of the pimples going away, I started having breakouts all over my face. Like it started from here and continued, and it was not only just pimples, they troubled a lot. Like when I woke up it would be very dry and you know I couldn't even open my mouth, it would pain so much. And that was a time when I thought that I'd never have my face the way it was before. It was such a hard time, such a depressing time, you don't even know. I'll put a picture, maine photos bhi click karke rakhe the, I don't know why. But I'll just put a picture
आपको दिखाऊंगी. इट वॉज सो बैड. एंड जब मैं बाहर भी गई थी तो स्कार्फ को लेके इतनी गर्मी में आई जस्ट टुक अ स्कार्फ एंड यहाँ तक बांध के आई गो आउट एंड खाते समय भी आई हैव अ हैंकी ऐसे कवर करके देन आई ईट. एंड आप लोगों को बोला मैंने कि रिजल्ट का टाइम था तो आफ्टर रिजल्ट वन ऑफ माई टीचर गेव अस पार्टी. तो जब हम गए वहाँ पे भी आई टुक द हैंकरचीफ एंड ऐसे खा रही थी. फोटोज भी ऐसे हैंकी को रख के खींची. तो इट वॉज नॉट अ गुड फीलिंग एक्चुअली. ऑब्वियसली यू नो इट वॉज वेरी बैड. मतलब वेरी बैड टाइम. एंड आई नेवर थॉट मतलब यू नो आई नेवर एवर थॉट दैट आई हैव माई स्किन एज नॉर्मल एज दैट बिफोर यू नो नाउ. अभी भी इट्स नॉट द सेम दैट इट यूज टू बी. अभी भी थोड़ा बहुत वो है बट स्किन क्लियर हो गया थैंक गॉड. बट थोड़े थोड़े डार्क स्पॉट्स हैं यहाँ पे एंड आई थिंक दैट वुड टेक टाइम सो इट्स ओके. सो हाँ ईद का टाइम भी था सो ऑब्वियसली यू कैन अंडरस्टैंड कि कितना बुरा टाइम था मेरे लिए फॉर दैट टू हैपन. तब ईद का टाइम भी था सो शॉपिंग तो मैंने ऑलमोस्ट नहीं ही किया था. मतलब बाहर जाने का मन ही नहीं होता था. आई वॉज लाइक सो ऑफकोर्स यू पीपल कैन अंडरस्टैंड राइट. सो ईद भी गया देन माई मदर सिस्टर आई रियलाइज की मतलब यू नो दिस इज़ नॉट समथिंग नॉर्मल वी आर दिस इज़ नॉट समथिंग दैट यूजली हैपन्स. कुछ तो प्रॉब्लम था मेरे फेस में. देर वॉज सम प्रॉब्लम विथ माई फेस गोइंग ऑन. सो वी डिसाइडेड टू गो टू अ डॉक्टर अ स्किन डॉक्टर. देन उनके पास गई. थैंकफुली मैं गई. देन द फर्स्ट थिंग व्हेन ही सॉ माई फेस ही आस्क्स मी कि व्हाट डिड यू पुट ऑन योर फेस दैट वेंट सो रॉन्ग. तो दैट मोमेंट इट स्ट्राइक मी दैट द रीजन दैट दैट द ब्रेकआउट्स हैपन ऑन माई फेस वॉज दिस. लाइक आई फील दैट दिस फाउंडेशन इज द रीजन क्योंकि यू नो वेन एवर आई शूट वीडियोज मेकअप वीडियो स्पेशली उसके बाद आई डोंट डू मेकअप. आई डोंट मतलब कुछ भी मेकअप नहीं करती. लिप बाम से ही ऐसे काम चलाती हूँ क्योंकि यू नो वीडियोज में वी नीड टू डू अ लिटिल मोर देन वी यूजुअली डू. तो इसीलिए उसके बाद मन नहीं होता. इतना करने के बाद आई डोंट रियली फील लाइक डूइंग इट. तो मैं बाहर भी जाती हूँ. आई जस्ट पुट अ लिप बाम एंड ऑल. एंड इस फाउंडेशन को यूज़ करने के बाद आई हैव नथिंग कि आई कैन पुट द ब्लेम ऑन ऑनेस्टली. सो इट्स लाइक मैं श्योर नहीं हूँ कि दिस इज़ एग्जैक्टली द रीज़न बट आई थिंक दिस इज़ द 99.9% रीज़न कि मेरे फेस पे वो हुआ है. देन उसके बाद ही गेव मी अ फेस वॉश एंड क्रीम टू अप्लाई ऑन माई फेस टू वेयर ऑन माई फेस. फिर जब व्हेन आई डिड इट टू डेज आई थिंक हाँ टू थ्री डेज में द ब्रेकआउट्स वेंट अवे. द डॉक्टर वॉज ओ माई गॉड आई एम सो थैंकफुल टू हिम कि दो तीन दिन में दैट वेंट अवे. उसके बाद थोड़ा डार्कनेस था मतलब स्किन डार्क थी डार्क स्पॉट्स थे तो ऑब्वियसली वो तो होगा ही ना. लाइक वन मंथ से आई हैव बीन इन दिस इन दैट थिंग सो इट्स ओके. इट वुड टेक टाइम टू गो. अभी भी थोड़ा थोड़ा है बट या इट वुड टेक टाइम टू गो. यू नो वी नीड टाइम फॉर एवरीथिंग टू हील. सो तो आई'd लाइक टू शेयर द प्रोडक्ट्स दैट आई यूज्ड क्योंकि अगर किसी को मेरे जैसा प्रॉब्लम हो रहा है देन यू कैन गो टू योर नियरेस्ट स्किन डॉक्टर. यू कैन कंसल्ट देम एंड देन यू कैन यूज. सो द फेस वॉश इज दिस टोन एंड ग्लो फेस वॉश एंड दिस इज स्किन रिज्यूविनेटिंग फेस वॉश जेल. प्योरीफाइज एंड रिफ्रेशेज विच एक्चुअली डिड टू माई फेस एंड पैराबेन फ्री. सो ये मुझे इट कॉस्टेड 263 रुपीज़ एंड द डॉक्टर आस्क्ड मी टू अप्लाई दिस ट्वाइस अ डे बट इतनी गर्मी में मेरा मैक्सिमम थ्राइस हो ही जाता था. ऑलवेज हाँ तीन टाइम तो मैं यूज़ करती ही थी बट कभी कभी आई डिड इट ट्वाइस बट अदरवाइज थ्राइस हो जाता था क्योंकि बहुत गर्मी है. एंड ये आई थिंक आई हैड रिजल्ट फ्रॉम द फर्स्ट यूज़ एज वेल. बहुत अच्छा फेस वॉश है एंड अभी ख़त्म होने को आया है सो आई थिंक आई री यूज दिस. आई मे नॉट एज वेल. आई मे स्विच बैक टू माई प्रीवियस फेस वॉश बट आई रियली रियली लव दिस फेस वॉश. तो इसीलिए मैंने सोचा कि मैं आपके साथ भी शेयर करूँ. सो एनी वन हैविंग सिमिलर प्रॉब्लम्स एज आई डू यू आर मोस्ट वेलकम बट कंसल्ट डॉक्टर फर्स्ट क्योंकि मैंने भी डॉक्टर को पूछ के ही किया है. इट्स नथिंग ऑफ माई ओन.
सो द नेक्स्ट इज दिस क्रीम एपिलिनो, आई थिंक इसको प्रोनाउंस करते हैं. सो दिस दिस रिपेयर्स हाइड्रेट्स एंड एनहेंसेस टेक्सचर व्हिच एक्चुअली डिड टू माय फेस. इट एक्चुअली रिपेयर्ड हाइड्रेटेड एंड एनहेंस्ड द टेक्सचर ऑफ माय फेस. क्योंकि मैं इमेज दे दूंगी मेरे फेस को क्या हुआ था, देन यू वुड रियलाइज कि मेरा फेस कैसे क्या हो गया था एंड देन कैसे क्या हो गया. सो अभी तो आप देख ही सकते हो कि यू मतलब आप देखोगे तो आप सोचोगे भी नहीं दैट दैट कुड हैव हैपेंड टू माय फेस. सो यू कैन अंडरस्टैंड हाउ वेल दैट दिस रिएक्टेड ऑन माय फेस. एंड ये भी मुझे दो टाइम ही यूज़ करने को बोला था आफ्टर यूजिंग द फेस वॉश. लेकिन ऑफकोर्स जब मैं फेस वॉश दो तीन टाइम यूज़ करती हूँ तो ये क्रीम भी दो तीन टाइम ही हो गया था. बट मुझे एक चीज़ इसका अच्छा नहीं लगा कि इट्स वेरी वार्म, मतलब बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है इसको लगाने के बाद. जब भी मैं एकदम नहा के एसी में जाके बैठती थी उसके बाद ही ये क्रीम लगाती थी. बट नेवरदलेस दिस वर्क वेरी वेल. एंड ऑब्वियसली अगर ये दो ना होते ना तो आई डोंट थिंक मैं आज भी वीडियोज़ अपलोड कर पाती. दिस टू आर वेरी वेरी यूजफुल. एंड एनी वन वंस अगेन हैविंग सिमिलर प्रॉब्लम्स एज आई डू, प्लीज गो टू योर नियरेस्ट स्किन डॉक्टर एंड कंसल्ट विथ हिम और हर. एंड देन इफ पॉसिबल यूज दिस बिकॉज दिस आर वेरी वेरी गुड. एंड आई एम वेरी थैंकफुल टू माई स्किन डॉक्टर कि उनकी वजह से आई एम दिस वेल टूडे. क्योंकि दैट वॉज अ वेरी हार्ड टाइम दैट आई हैव टू गो थ्रू. स्किन में कुछ मतलब हाथ में पैर में दीज आर डिफरेंट थिंग्स राइट, बट फेस में कुछ हो जाता है तो ऑब्वियसली यू कैन हाइड दैट. सो इट वॉज लाइक वेरी एम्बेरसिंग टाइम फॉर मी, वेरी मतलब सैड था. बट हाँ, सो आई लाइक टू क्लैरिफाई वंस अगेन दैट दीज थिंग्स डिड नॉट सूट वेल ऑन माई फेस. बट दैट डज नॉट मीन दैट आई क्रिटिसाइज और लेट डाउन द पर्सन हु यूजेस देम, बिकॉज even I bought them with the intention of using them but it did not turn out well on my skin as it is extremely sensitive. So I just want to connect and interact to those who are having the same problems as I do, and I just shared the solution which I got to your people as well, so that if it works then let it help you as well. So this was all for today's video. I hope now you know that why was I absent in YouTube for so long, and the reviewing of the Cuffs products that I bought from Cuffs and Lashes, why are they interconnected to each other and closely related to me, and in dono ko maine saath mein kyun kiya. So if you like this video and if I could be any useful to you, then please hit the like button, and if you are new to my channel then please subscribe and help me grow. Thank you so much for watching. See you until next time. Bye bye.